लिया है ये 50 ग्राम पिस्ता, ये 50 ग्राम मूंगफली, ये 50 ग्राम बादाम और ये साबुत काजू 50 ग्राम। तो चलिए शुरू करते हैं। ये मैंने लिया है थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल मूंगफली का, और मैं इनको अब इन सबको थोड़ा सा फ्राई करने वाली हूँ ताकि इनमें क्रिस्पीनेस आ सके। और देखिए इसमें से खुशबू भुनने की आ चुकी है काफ़ी अच्छी, और मैं इनको निकालने वाली हूँ। ये देखिए हमारे फ्राई हो चुके हैं। अब ये थोड़े से ठंडे हों उसके लिए हम इसको इसमें खाली कर लेते हैं। और जिस चटनी के साथ इसको मिक्स करके मैं इसकी चाट बनाने वाली हूँ वो बनाना स्टार्ट करते हैं। स्पेशल चटनी बनाने वाली हूँ, तो जिसके लिए हम लेंगे थोड़ा सा वही मूंगफली का रिफाइंड ऑयल, ये छुहारे 5 छुहारे, और ये डालने वाली हूँ मैं ये इमली, हमें चीनी का यूज़ नहीं करना है क्योंकि वो कैमेरलाइज हो जाती है, जिससे ना गड़बड़ हो जाती है। हमें गुड़ का यूज़ करना है ताकि अच्छा सा टेस्ट आता है। अदरक ले रखा है, इसको थोड़ा सा मैंने कूट लिया है और उसको मैंने पानी में मिक्स कर दिया ताकि उसका जो अच्छा सा जो रस है वो अच्छे से निकल जाए। वो भी मैं इसमें डालने वाली हूँ। थोड़ी सी रेड चिली, और थोड़ा सा अच्छा सा कलर आने के लिए इसमें ले लेंगे थोड़ी सी हल्दी, थोड़ा सा नमक, और अब नमक डालते के साथ ही ये अच्छे से गलना स्टार्ट हो जाएगा। तो अब इसको हम गलने देते हैं थोड़ा सिम गैस पे अच्छे से, ये ताकि ये अच्छे से फूल जाए, अच्छे से बॉईल हो जाए, मेल्ट सा हो जाए सब कुछ। तब तक हम वेट करेंगे। और आपको ये मेरा वीडियो कैसा लग रहा है आप अभी भी लाइक कर सकते हैं, और ट्राई ज़रूर कीजिए। पक्का यकीन है कि आपको ये रेसिपी बहुत अच्छी लगने वाली है। और देखिए ये जो हमने चटनी रखी थी वो गल चुकी है। देखिए जो इसमें जो ये खजूर हैं वो भी गल चुके हैं अच्छे से, और हमारा जो गुड़ था वो भी मेल्ट हो चुका है, और हमारी जो ये इमली थी वो भी अच्छे से गल चुकी है। अब हम कर देंगे गैस बंद और हम इसके ठंडे होने का इंतज़ार करेंगे। उसके बाद हम इसको मिक्सी में अच्छे से पीस लेंगे। देखिए हमारी चटनी जो है वो ठंडी हो चुकी है, बिल्कुल अच्छे से बिल्कुल ठंडी हो चुकी है। अब मैं इसको मिक्सी में डाल के पीस लेती हूँ। थोड़ा टेस्ट कर लेते हैं। बिल्कुल सही है, इसमें थोड़ा सा नमक और पड़ेगा। ये डाल दिया हमने थोड़ा सा नमक और थोड़ी सी काली मिर्च, थोड़ी सी काली मिर्च, और थोड़ा सा अलग सा टेस्ट लाने के लिए हम डालेंगे इसमें थोड़ा सा काला नमक। ब्लैक सॉल्ट से थोड़ा सा अच्छा सा टेस्ट आता है। चाट में जो टेस्ट आता है ना एक्चुअल में, वो ये थोड़ा सा डालने से अच्छा सा रहता है। ये मैंने इसको मिक्स कर दिया। अब मैं इसको मिक्सी में पीसने वाली हूँ। इसमें डालेंगे थोड़ा सा चाट मसाला, ये हो गई, ये पिस चुकी है हमारी चटनी। अब हम इसको थोड़ा सा स्टेन कर देते हैं। देखिए अब हम इसको छान लेते हैं अच्छे तरीके से।
तो देखिए अब हमारी ये जो मैंने अच्छे से स्ट्रेनर से इसको स्ट्रेन कर लिया, छन चुकी है हमारी चटनी और ये बिल्कुल रेडी है। मैं थोड़ा सा टेस्ट करती हूँ फिर बताती हूँ। बिल्कुल परफेक्ट चटनी बनी है हमारी। हम इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं, जिसके लिए मैंने लिया है ये क्यूट सा, ये हमारे हैं ड्राई फ्रूट्स जो मैंने अभी फ्राई किए थे। अब हम इसमें मिला देंगे ये चटनी और इसको कर देंगे हम इस तरीके से मिक्स। आई एम श्योर आपको जब भी ड्राई फ्रूट खाने हो तो आप इस तरीके की चाट बनाकर खाइए, के बाद कभी भी नॉर्मल रोस्टेड ड्राई फ्रूट खाएंगे ही नहीं, इसी तरीके की चाट बनाकर खाएंगे। तो चलिए मैं इसकी प्लेटिंग करती हूँ। आपके घर में जब भी गेस्ट आए उनके सामने इस तरीके के ड्राई फ्रूट सर्व कीजिए। यम यम यम्मी। मेरा दावा है कि 5 मिनट में चट हो जाएंगे। आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए और ऐसी ही रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।